तो आपने जैसी वीडियो देखी होगी कि मेरी ब्रेक में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है नॉइस की, तो आज मैं उसको ठीक करने की कोशिश करूँगा। आवाज़ सुन रहे हो? तो आज मैं डिस्क की प्लेट साफ करूँगा। जिस तरीके से मैंने यूट्यूब पे वीडियो देखी थी उसने बताया मुझे कि ऐसे ऐसे करो, तो आज मैं उसी ट्रिक को करके देखता हूँ। अगर बने रहेगा मेरे साथ वीडियो में, देखते होता है और ट्राई। तो गाइस मैंने सामान ले लिया है। उसमें वीडियो में दिखाया था कि कपड़े धोने वाला सरफ लेना है और एक ऐसे ख़राब ब्रश ले लेना है और थोड़ा सा पानी लेना है और इसको मतलब इसे सरफ से उसको इस प्लेट को साफ करना है। तो वही मैं ट्राई करता हूँ, देखते होता है। और देखो दिखाता हूँ। इसको आगे और पीछे दोनों तरफ से सरफ लगाना है इसमें प्लेट में। अच्छे से लगाने के बाद देर बाद थोड़ी थोड़ी ब्रेक दबाते हैं। मैंने इसे अच्छे से रगड़ लिया है। इसको अब थोड़ा पानी से साफ कर रहा हूँ ब्रेक दबाते दबाते, ताकि पैड भी साफ हो जाए थोड़े से। तो इसके बाद इसको और अच्छे से साफ करूँगा। तो मैंने भाई पीछे वाला टायर कर दिया। अब आइए आगे वाले टायर की बारी। अब इसको साफ करूँगा, देखते हैं कैसे होता है। सरफ लगाता हूँ इस पे। इसमें तो कुछ ज़्यादा ही ऑयल लगा हुआ है भाई। ये बेसिकली ना ऑयलिंग करते वक्त ये प्रॉब्लम आती है। तो आप जब भी ऑयलिंग करें तो थोड़ा देख के करना। मैंने भी ऑयलिंग करी थी तो थोड़ा बहुत ऑयल लग गया इसमें गलती से, तो उसी से बहुत प्रॉब्लम हो गई अचानक। उसी से आवाज़ आती है बहुत ज़्यादा। तो आप जब भी ऑयलिंग करें तो थोड़ा देख के करना। इसको ऐसे अच्छे से रगड़ना है। जो काले काले ना ये शायद ऑयलिंग के दाग हैं। काफ़ी देर रगड़ने के बाद ये थोड़ा बहुत साफ़ हुआ है। अब इसके बाद इसे पानी से धो रहा हूँ। देखते हैं अब इसमें से आवाज़ जाती है नहीं। इसमें थोड़ा सा सरफ लगा रह गया है। इसे थोड़ा ऐसे हाथ से ही धो देता हूँ ताकि सरफ हट जाए इसमें से। A few moments later. तो मैं भाई पॉलीन और टिश्यू पेपर ले आया हूँ। तो मैं इसमें लगा के देखता हूँ। पकड़िए साइकिल उठ के कर लेता है। जैसा कि मैंने वीडियो में देखा था उसमें बताया था कि कॉलिन लगाना है प्लेट पे अच्छे से और उसके बाद टिश्यू पेपर से साफ़ करना है। उससे जो ऑयलिंग है सारी वो हट जाएगी। मैंने कॉलिन लगा दिया अच्छे से। अब मैं टिश्यू पेपर से साफ़ करता हूँ इसको।
हमने अपनी साइकिल कर ली है। आप देखते हैं जो मैंने वीडियो देखी थी उसका रिजल्ट अच्छा है या फिर नहीं। आप देखते ट्राई मारिए। भाई आवाज़ तो सच में चली गई। आवाज़ चली गई भाई। ये हमारी टेक्निक थी लोग हो रही सक्सेस। आवाज़ नहीं आ रही तो मैंने उसको टेक्निक को अपनाया जिसमें से आवाज़ थोड़ी कम आ रही है, लेकिन इसके जो तार है ना ब्रेक वाले उसमें थोड़ा जाम से हो रहा है, मतलब जल्दी से लगे। तो उसमें हम ऑयलिंग करेंगे। तो मेरे पास ये चाबी है, आओ हम ऑयलिंग करते हैं उसमें। पहले हम इसका ये तार खोलेंगे जिसमें लगी होती है। इस तार को निकाल लूँगा पूरा ताकि फिर हम ऑयलिंग कर पाए इसमें अच्छे से। इस तार को निकाल देंगे। थोड़ी देर बाद गाइस हम ये तेल डाल रहे हैं। यही है तेल डालने का तरीका। अगर मैंने इस तार को निकाल दिया तो वापस नहीं आ पाएगा इसमें। हमारा ऐसे उल्टा करके ये देसी जुगाड़ है तेल डालने। सीख लो। तो हमने पीछे वाला टायर कर लिया है। अब आती है बारी आगे वाले टायर की। इसमें भी ऑयलिंग करेंगे थोड़ी। हम तार उठा लिया, ऑयलिंग करेंगे वही देसी जुगाड़ कर। तो फाइनली गाइस हमने अपनी साइकिल कंप्लीट कर लिया है। इसकी प्लेटें भी हमने धो दी डिस्क वाली, और इसमें मैंने इसके तारों में ऑयलिंग भी कर दी। अब करते हैं ट्राई। अब चला के देखता हूँ आवाज़ आती है नहीं आती। चलो आवाज़ तो आई लेकिन थोड़ी थोड़ी आई। अच्छा, लेकिन हाँ पहले से काफी बेटर है। ठीक है। अब मैं दोबारा एक और बार साफ कर लूँ तो शायद आवाज़ चली जाए। तो बाकी ये वीडियो यहीं तक थी। अगर किसी और की साइकिल में भी ऐसी प्रॉब्लम आ रही हो तो वो ऐसे कर सकता है। काफ़ी हद तक ठीक हो गया है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, और जो भाई लोग नए चैनल पे सब्सक्राइब भी कर देना।